फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ केयर। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे रेस्कॉफ डीएक्स सिरप के बारे में, जो एक कफ सिरप करके आती है और यह सिप्ला कंपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है। दोस्तों, जानेंगे इसके बारे में कि इसका क्या क्या यूज़ है, कौन कौन सी खांसी में इसको ले सकते हैं, क्या इसका सही डोज है और कौन कौन इसको ले सकता है। सारी चीज़ जानेंगे आज के इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे हमें सारी वीडियो नोटिफिकेशन अब तक पहुँचते रहें। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे हैं रेस्कॉफ डीएक्स सिरप होती है, जो एक सिप्ला कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। बहुत ही बड़ी कंपनी है और बहुत ही अच्छी सिरप है। इसकी एमआरपी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 116 रुपये इसकी एमआरपी होती है। 100 ml में आपको मिलती है। तो फ्रेंड्स, आप जानते हैं इसको कौन कौन समस्या में यूज़ की जाती है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एंटी एलर्जिक के रूप में यूज़ की जाती है, एंटी टेसिक के रूप में यूज़ की जाती है, फॉर ड्राई कफ सिरप ये होती है। दोस्तों, यह जो सिरप होती है यह ड्राई कफ के लिए होती है। इसका कॉम्पोजिशन जो होता है, यहाँ पे आप डेक्स्ट्रॉन मेथाफेन होता है, हाइड्रोब्रोमाइड होता है एंड क्लोरमफेनामिल होता है मिलेट के साथ में। फ्रेंड्स, यह ड्राई कफ सिरप है, सूखी खांसी के लिए सिरप होती है। आप जानते हैं इसको कौन कौन यूज़ कर सकता है और कौन कौन सी समस्या होती है, कैसी खांसी आती है तो ये सिरप को यूज़ किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं कि हाइड्रोक्लोराइड जो होता है डेक्स्ट्रामेथासोन जो होता है 10 mg में होता है और क्लोरमफेनामिल जो होता है 2 mg पाया जाता है इसमें। अब जानते हैं दोस्तों इस सिरप का यूज़ कब करते हैं, कैसी कैसी खांसी में यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, इस सिरप का यूज़ बेसिकली ड्राई खांसी के लिए की जाती है, सूखी खांसी के लिए यूज़ की जाती है। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है बहुत ही ज़्यादा, और या आपको गले में खराश हो रहा हो, हल्का पेन हो रहा गले में, या आपको सांस लेने में हल्का दिक्कत हो रही हो। बहुत लोग होते हैं कि खांसी के साथ उनको सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उन समस्याओं में भी ये सिरप बहुत ही अच्छी होती है। और दोस्तों, बहुत लोग होते हैं जो कि स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट या बीड़ी पीते हैं, तो उनको धुएं से एलर्जी हो जाती है, तो उसकी वजह से खांसी आने लगती है। तो उन समस्याओं में भी इस सिरप को यूज़ किया जाता है, जो कि इसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, आपको किसी भी प्रकार से अगर आपको ड्राई खांसी आ रही है, सूखी खांसी अगर आपको आ रही है, तो आपके लिए यह बहुत ही बेस्ट सिरप होती है, क्योंकि इस सिरप को डॉक्टर रिकमेंड करते हैं लेने के लिए। बहुत ही अच्छी कंपनी की सिरप है और बहुत ही अच्छा इसका रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। आप जानते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में, किसका क्या सही डोज होता है और कौन कौन इसको ले सकता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें एक यहाँ पे देखिए एमएल बना हुआ है, कितने एमएल किसको लेना है। सो फ्रेंड, जो एडल्ट डोज होता है इसका, यहाँ पे देख रहे हैं 5 ml। आप 5 ml दिन में 4 से 4 बार ले सकते, 3 से 4 बार आप ले सकते हैं दिन में। एडल्ट डोज 3 से 4 बार आप दिन में 5 ml आप ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको लेने के बाद पानी बना पिए, ताकि आपके गले में लगेगी, गले से होके अच्छे से 10-15 मिनट में, तो अच्छा रिलीफ आपको मिलेगा। और फ्रेंड्स, अगर आप 6 साल के ऊपर हैं, 6 साल से 15 साल के बीच में हैं, तो आप 2.5 ml करके या 5 ml करके दिन में 2 बार आप ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको 3 साल से और 10 साल के बीच में अगर आपकी एज है, बच्चों को अगर देना है, तो आप इसको 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार आप इसको आसानी से दे सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड, जानते हैं इसको खाने के बाद लेना चाहिए, खाने के पहले। सो फ्रेंड्स, इसका जो डोज होता है खाने के बाद या खाने के पहले, आप 15-20 मिनट पहले या आधे घंटे पहले आप इसको ले सकते हैं, या आधे घंटे बाद इसको ले सकते हैं, तब आपको इसका अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, 3 साल के नीचे के बच्चों को यह सिरप नहीं दी जाती है, क्योंकि उनके लिए ड्रॉप आती है। अगर 3 साल से नीचे का बच्चा है तो आप उसको यह सिरप ना दें, क्योंकि उसको नुकसान कर सकती है। और फ्रेंड्स, यह जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़ को भी इस सिरप का इस्तेमाल कराने से पहले एक बार अपने डॉक्टर सलाह ले लें, उसके बाद ही इस सिरप को यूज़ करवाएँ, ताकि उनको कोई ऐसा साइड इफेक्ट देखने को ना मिले। दोस्तों, यह रेस्कॉफ डीएक्स सिरप जो होती है सिप्ला की, यह आपको हर मेडिकल स्टोर पे, एलोपैथिक वाली फार्मेसी पे आपको कहीं भी मिल सकती है। कहीं भी आप इसको आसानी से 116 रुपये एमआरपी में आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। यह ड्राई कफ सिरप है जो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देखने को इसका मिलता है। अब जानते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, कि इस सिरप को लेने से कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आप इसका गलत डोज यूज़ कर रहे हैं तो इसका कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन अगर आप इसका गलत डोज यूज़ कर रहे हैं तो आपको मोशन होने में दिक्कत हो सकती है, आपको एलर्जिक रिएक्शन देखने को मिल सकते हैं, या आपको वोमिटिंग जैसा लग सकता है, या कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर आपको ऐसा कुछ लगे तो आप इसका सेवन करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह ले लें। और दोस्तों, इस सिरप का मैक्सिमम यूज़ आप 4 से 5 दिन करिए।
अगर 4 से 5 दिन में आपको रिलीफ मिल रहा है तो ठीक है, अगर नहीं मिल रहा है तो आप डॉक्टर से सलाह लेके उसके बाद आप इसका यूज़ करें। उम्मीद है दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लें, जिससे हमारी सारी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। थैंक यू।